हेलो फ्रेंड्स, हम फिर से आ गए हैं आप लोग के साथ अपनी कोरियर अनबॉक्सिंग करने के लिए। मैंने पर्पल ऐप से इसको परचेज़ किया है। कुछ प्रोडक्ट हैं तो मैं उसको आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ कि मैंने क्या लिया है। और अभी कुछ दिन पहले मैंने आप लोग के साथ शेयर की थी वो वीडियो, जिसमें मैंने गुड वाइब्स का सनस्क्रीन लिया था, नाइट क्रीम गार्नियर का लिया था और ये सब लिया था। तो जिसमें से सनस्क्रीन जो है गुड वाइब्स का, वो मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा ज़्यादा, क्योंकि वो बहुत ड्राई है, तो उसकी वजह से वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। जब इसको लगाओ तो जैसे फाउंडेशन होता है वैसा वो लग रहा है और डल लगता है कलर। उसके बाद फिर वो कुछ देर बाद एकदम ड्राई सा हो जाता है। तो वो गुड वाइब्स का मुझे सनस्क्रीन अच्छा नहीं लगा, एलोवेरा का है। और गार्नियर नाइट क्रीम थी योगर्ट की, तो वो ठीक है, वो भी ऑयली नहीं है, वो ठीक है, ना बहुत अच्छी है ना बहुत ख़राब है। और उसके साथ फिर फेस सीरम मिला था गुड वाइब्स का, अभी जो मैंने उसको यूज़ नहीं किया है। और फेशियल किट मिली थी वन टाइम यूज़ करने के लिए, वो मैंने मम्मी पे अप्लाई किया था, तो वो भी ओके टाइप था। तो अभी मैंने भी आज फिर कुछ परचेज़ किया था, तो वो मैंने सोचा कि आप लोग के साथ शेयर करूं, तो मैं इसको अब ओपन करने जा रही हूँ। जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया था कि मुझे गिफ्ट खोलना, ये सब देखना बहुत अच्छा लगता है, वो सभी को अच्छा लगता है। तो मैंने ओपन कर लिया है। ये है उसके बिल, सब बिल है। तो इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरह है, ये ठीक है। मैं आपको एक एक करके दिखाती हूँ मैंने क्या क्या लिया है। ये मैंने जो नाइट क्रीम ली थी वही मैंने ली है। ये मैंने अपने भाभी के लिए ली है, भाभी को चाहिए थे तो उन्होंने मेरे से बोला, तो मैंने उनके लिए ये परचेज़ किया है। तो ये वही गार्नियर की नाइट क्रीम है योगर्ट की। और ये देखिए, ये है नीम फेस वॉश हिमालय का। ये है नीम फेस वॉश हिमालय का, ये 200 ml का है। ये भी मैंने भाभी के लिए परचेज़ किया है। और अपने लिए मैंने ये जॉय का है, ये हाइड्रा अल्ट्रा लाइट जेल जीरो ऑयल मॉइस्चराइज़र है। ये मैंने ये इसको लिया है। एक ये है, ये 225 का है, ये 150 ml का है। और फिर मैंने जॉय का एक ये लिया है, ये भी, ये बॉडी लोशन है। ओपन कर रही हूँ, थोड़ा सा पैकेजिंग इतना टाइट कर देते हैं कि ये ओपन ही नहीं होता। ये इवेंट ऑन ब्राइट रेडियंस स्किन ब्राइटनिंग हैंड एंड बॉडी लोशन है। ये है, इसकी प्राइस है 350। और इसकी ये कितने ml का है, ये 400 ml का है बॉडी लोशन। और उसके साथ मुझे ये फ्री मिला है, जो कि मैंने इसको नहीं चूज़ किया था। मैंने कुछ और, मैंने अंडर आई सीरम चूज़ किया था, बट इसने मुझे दे दिया डिटैन ग्लो डे क्रीम SPF 30। तो मुझे ये चाहिए नहीं था। ये बहुत छोटी सी ट्यूब है, गुड वाइब्स का है।
कितने ml का है इसका तो मुझे शो ही नहीं कर रही है कितने ml का है, तो इसका कोई मतलब नहीं है। और एक चीज़ तो और मैंने आपको दिखाया नहीं जो मैंने और लिया था, ये ये मैंने लिया है डॉक्टर रसेल का गोल्ड जेल है, ये 380 ml का है। इसकी प्राइस है 225। मैं इसको ओपन करके एक बार देखना चाह रही हूँ। वाह, एकदम जेली जैसा है, स्मेल भी अच्छी है इसकी, और पैक भी काफ़ी बड़ा है। हाँ ये देखिए, ये इसमें था, ये मैंने चूज़ किया था फ्री गिफ्ट में अंडर आइज़ के लिए, तो इसको मैं ओपन करती हूँ, आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा है। ओपन ही नहीं हो रहा है, ओपन हो गया। ये है, इसकी प्राइस है 349 की ये, बट मुझे फ्री मिला है गिफ्ट। ये शायद 900 का लेने पे मैंने प्रोडक्ट परचेज़ किया था 935 का, तो शायद ये 900 पे फ्री गिफ्ट मिलता है, तो इसलिए मुझे ये मिला है, मैंने इसको चूज़ किया था। और ये जो अभी आपको मैंने ये दिखाया है, ये उन्होंने सरप्राइज़ गिफ्ट के तौर पे मुझे दिया है, तो फिर ये ठीक ही है। बट ये अंडर आई सीरम है जो ये मैंने परचेज़ किया, मुझे बहुत अच्छा देखने में लग रहा है, बट यूज़ करूँगी तो बताऊँगी आपको ये कैसा है। ये ज़्यादा पूरा फिल नहीं है, यहाँ तक है, ये यहाँ तक है, तो ठीक है। तो अब ये सब मैं प्रोडक्ट जब यूज़ करूँगी तो फिर इसका भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी कि ये कैसा है। जॉय का मैंने लिया है मॉइस्चराइज़र, और ये मैंने मॉइस्चराइज़र लिया था अपने जैसे मेकअप करने के पहले मेकअप बेस के तौर पे यूज़ करने के लिए, तो और बाकी मैंने आपको बताया कि मैंने जो पहले लिया था गार्नियर का नाइट क्रीम, तो मुझे वो ठीक लगा, जबकि मुझे ऑयली थोड़ा सा और चाहिए था, बट वो इतना ऑयली है नहीं। और जो सनस्क्रीन है वो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, क्योंकि वो एकदम ड्राई कर दे रहा है मेरी स्किन को। तो अगर जिसकी ऑयली स्किन है तो वो परचेज़ कर सकता है गुड वाइब्स का एलोवेरा सनस्क्रीन, बाकी ड्राई स्किन वाले यूज़ ना करें। ओके, तो फिर अब मैं इसके रिव्यू जो आएंगे मैं आपको बाद में शेयर करूँगी अपने आप लोग के साथ, ये कैसा है प्रोडक्ट। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट।